एक बार की बात है। रोहन नामक एक युवक और सीमा नामक एक सुंदरी साथी बहन थी। वे एक ग्रामीण क्षेत्र में रहते थे और दोनों की परिवार बहुत ही पारंपरिक सोच रखते थे। रोहन और सीमा की दोस्ती बचपन से ही चली आ रही थी और उनकी जिज्ञासा बढ़ती चली गई थी। समय बीतता गया और रोहन की उम्र 22 साल की हो गई। अब उसे शादी की बात सोचने लगी थी, लेकिन उसका मन सिर्फ सीमा के पास था। वह जानना चाहता था कि सीमा क्या सोचती है और क्या वह भी उसके लिए कुछ महसूस करती है। रोहन ने दिल में इश्क के भाव से उबलते हुए एक दिन अपनी भाभी उसके पास जाकर बात की। रोहन शर्माते हुए, भाभी, क्या आपको पता है कि मैं अपनी जिंदगी में किसके साथ बिताना चाहता हूँ? भाभी मुस्कुराते हुए, हाँ रोहन, मुझे तो पहले से ही यह बात पता है। क्या तुम भी उसे पसंद करते हो? रोहन हैरान होकर, कौन? भाभी मुस्कुराते हुए, सीमा, तुम्हारी दोस्त। मुझे लगता है कि उसे भी तुमसे प्यार हो गया है। रोहन ने अचानक आंखें खोल दी और अपने मन की भावनाओं को बयां कर दिया। उसकी खुशी का थोड़ा सा डर भी था कि कहीं भाभी को उसकी यह बात अच्छी न लग जाए। लेकिन भाभी की मुस्कान उसे यकीन दिलाती थी कि सब ठीक होगा। भाभी, रोहन, जब तुम्हारी दोस्ती बचपन से चली आ रही थी, तब से मैंने देखा है कि तुम और सीमा एक दूसरे के बिना रहने नहीं पाते। तुम्हारी जिंदगी में खुशी के लिए, मैं सीमा के लिए ही चाहती हूँ। तुम्हें उससे बात करनी चाहिए। रोहन ने भाभी की बात सुनकर अगले ही दिन सीमा से मिलने का निश्चय किया। वह उसे अपने भावों का इजहार करना चाहता था। सीमा भी उसके साथ मिलने के लिए राजी हो गई। उनकी मुलाकात के दौरान रोहन अपने दिल की बात बयां करने में संकोच कर रहा था। फिर सीमा ने उसे पहले ही पूछ लिया, रोहन, क्या तुम मुझसे कुछ कहना चाहते हो? रोहन हकीकत में भरोसा करते हुए, हाँ सीमा, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। तुम्हारे बिना मेरी जिंदगी अधूरी है। क्या तुम मेरे साथ हमेशा रहोगी? सीमा की आंखों में आंसू आ गए और वह रोहन के पास गई और उसे एक गले लगा लिया। सीमा, रोहन, मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। तुम मेरी जिंदगी हो और मैं तुम्हारी। हम दोनों मिलकर अपने परिवारों को समझाएंगे। इस तरह रोहन और सीमा की प्यार की कहानी शुरू हो गई। दोनों ने अपने परिवारों को यह समझाया कि प्यार को किसी भी सीमा या परंपराओं से बांधा नहीं जा सकता। उनके परिवार ने उनके प्यार को स्वीकार किया और रोहन सीमा ने साथ में अपनी खुशियों की दुनिया बसाई।